हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप सैमसंग का मोबाइल यूज़ कर रहे हैं और उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रही है, साउंड वर्क नहीं कर रही है, तो फिर इसका क्या सॉल्यूशन है ये हम आपको बताएंगे। तो देखिए, आपको करना क्या है कि आपको चले जाना है सैमसंग के मोबाइल के सेटिंग्स में। तो इस तरह से यहाँ पे आपको सेटिंग्स दिखाई देगा। तो सेटिंग्स में जाने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको दिखाई देगा इस तरह से साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको क्या करना है, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे 3 ऑप्शन दिखाई देगा, साउंड, वाइब्रेट, म्यूट। तो आप चेक कर लेंगे कि वाइब्रेट पे नहीं क्लिक हो या म्यूट पे नहीं सेलेक्ट हो, साउंड पे हो। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे साउंड पे होना चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पे चेक कर लेना है रिंगटोन। रिंगटोन में चेक कर लेंगे कि कोई भी रिंगटोन जो है हाई एक्यूरेसी की रिंगटोन सेलेक्ट हो। इसके बाद आपको क्या करना है कि नोटिफिकेशन में बार में जाना है और नोटिफिकेशन बार में जाने के बाद यहाँ पे चेक कर लेना है कि नोटिफिकेशन भी आपकी हाई एक्यूरेसी की रिंगटोन इस पर सेलेक्ट हो। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे वॉल्यूम पे क्लिक करके चेक कर लेंगे कि आपकी रिंगटोन की वॉल्यूम फुल होनी चाहिए। और इसके बाद आपका यहाँ पे जैसा कि देख रहे हैं मीडिया की वॉल्यूम फुल होनी चाहिए और इसके बाद सिस्टम की वॉल्यूम फुल होनी चाहिए। ये सारी वॉल्यूम फुल होनी चाहिए। और इसके बाद आपको क्या करना है कि इन सभी चीज़ों को चेक करने के बाद आप एक बार चेक कर लें कि हो सकता है कि आपके मोबाइल में जो ईयरफोन हेडफोन का जो पिन होता है जैक, वो ऐसा नहीं कि लगा हो। तो सैमसंग के मोबाइल में वो जो है लगता है तो शो नहीं करता है। तो क्या करें कि एक दो बार उसको चेक कर ले, निकाल ले। अगर तब पर भी शो लगा ही हुआ मोड में बता रहा है, ऑन मोड में, तो इससे रिलेटेड यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो है, वीडियो देखकर चेक कर लेंगे कैसे इसको सही करें, सॉल्व करें। इसके बाद आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करना है और उससे पहले चेक कर लेंगे कि कोई अपडेट तो नहीं है आपके मोबाइल में आया हुआ। अगर कोई अपडेट आया हुआ तो मोबाइल को अपडेट कर लेंगे और अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर देंगे। इसके बाद आपका जो इशू है वो सॉल्व हो जाएगा और किसी तरह का कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। इसका यही सॉल्यूशन है। तो अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।